بسم الله الرحمن الرحيم In the name of Allah, the most merciful and gracious. Easy English translation program presented by Al Huda Educational Institute. Email address alhuda.educational@gmail.com. Contact number 0333-4241-886. Easy English translation for class 9, The House of Success and Confidence. Let's go for learning writing skills, reading skills, speaking skills, listening skills, home assignment, and oral communication skills. Do join us if you aspire to get a plus. Unit 3, Media and Its Impact. Pronunciation of difficult words and meanings. Usual, معمول کی. Tutorial, معلم سے متعلق. Gear up, تیار ہونا. Discussion, باتچیت یا مباحث مباحثہ. Surely, یقیناً. Audience, سامعین. No doubt, کوئی شک نہیں یا بلا شبہ. Absolutely, مکمل طور پر یا بالکل. Access, رسائی یا پہنچ. Coverage, احاطہ. Debates, مباحثے. Downtrodden, پسا ہوا مظلوم. Vigilant, محتاط یا چوکس. Integral, لازمی. Conclude, ختم کرنا. Constructive, تعمیری. Day ہو یا night, Al-Huda shines bright. Miss Aisha is the favorite teacher of class 9. The students eagerly attend her class. Miss Aisha enters the classroom with her usual smile, greets the students and takes roll call. It is their tutorial day. The students are all geared up. They know what is about to come and they are prepared for it. Favorite Pasandida. Miss Aisha is the favorite teacher of class 9. Miss Aisha Jamaat Naham ki Pasandida Maulma hai. Eagerly, Dilchaspi se, Shauk se. The students eagerly attend her class. Talib ilm Zauk o Shauk se unki class mein hazir hote hain. Usual معمول کی. Greets, سلام کرنا. Miss Aisha enters the classroom with her usual smile. Miss Aisha اپنے معمول کی مسکراہٹ کے ساتھ کمرہ جماعت میں داخل ہوتی ہے. Greets the students and takes roll call. طالب علموں کو سلام کرتی ہیں اور حاضری لگاتی ہیں. Tutorial, معلم سے متعلق. It is their tutorial day. آج ان کا معلم سے متعلق یعنی استاد کی نگرانی میں مطالعہ اور بحث و مباحثے کا دن ہے. Geared up, مستعد یا تیار ہیں. The students are all geared up. طالب علم اس کے لیے پوری طرح مستعد ہیں یا تیار ہیں. Prepared, تیار ہیں. They know what is about to come and they are prepared for it. وہ جانتے ہیں کہ کیا آنے والا ہے یا کیا ہونے والا ہے اور وہ اس کے لیے تیار ہیں. Shall we start? She asks politely. Yes, the students nod. Teacher, okay. As we have decided earlier, the topic for today's discussion is role of media and its impact. The start with let me state clearly that media is the most powerful mode of communication. It shares news and information with people. Sometimes media spreads false news, but generally it informs us about the facts around us. Do you agree? Politely, shaistagi se, narmi se. Shall we start? She asks politely. Yes, the students nod. کیا ہم شروع کریں؟ وہ شائستگی سے پوچھتی ہیں. جی ہاں، طلبہ مثبت انداز میں سر ہلاتے ہیں. Decided، فیصلہ کرنا. Discussion، بات چیت. Teacher،
Okay, as we have decided earlier, the topic for today's discussion is role of media and its impact. Teacher, ठीक है, जैसा कि हम पहले फैसला कर चुके हैं कि आज का मौजू बहस है ज़राए अबलाग का किरदार और उसके असरात. मीडिया मोड, जरिया या तरीका, कम्युनिकेशन, बातचीत या अबलाग. To start with, let me state clearly that media is the most powerful mode of communication. शुरू करने के लिए मुझे वाज़ह तौर पर यह बयान करने दें कि मीडिया या ज़राए अबलाग सबसे मजबूत जरिया इजहार है. इंफॉर्मेशन, मालूमात, पीपल, लोग या आवाम. इट शेयर्स न्यूज एंड इंफॉर्मेशन विद पीपल, ये आवाम तक खबरें और मालूमात पहुंचाता है. फैक्ट्स, हकायक. समटाइम मीडिया स्प्रेड्स फॉल्स न्यूज, बाज़ औक़ात मीडिया गलत खबरें भी फैलाता है. बट जनरली इट इंफॉर्म्स अस अबाउट द फैक्ट्स अराउंड अस, लेकिन आमतौर पर यह हमें हमारे इर्द गिर्द के हकायक के बारे में आगाह रखता है. डू यू एग्री, मुत्तफिक होना, क्या आप मुत्तफिक हैं. स्टूडेंट्स, यस वी डू. स्टूडेंट्स नंबर वन, आई वुड लाइक टू एड अ बिट मोर टू इट. टीचर, यस श्योर. स्टूडेंट्स वन, मीडिया हेल्प्स पीपल टू शेयर नॉलेज ऑफ द वर्ल्ड. देयर फीलिंग्स एंड ओपिनियंस आर एक्सप्रेस्ड थ्रू इट. मीडिया अट्रैक्ट्स द अटेंशन ऑफ अ वेरी लार्ज ऑडियंस. स्टूडेंट्स, यस वी डू. तुलबा, जी हम मुत्तफिक हैं. स्टूडेंट्स वन, आई वुड लाइक टू एड अ बिट मोर टू इट. तालिब इल्म वन, मैं इसमें कुछ मजीद इजाफा करना चाहूंगा या चाहूंगी. टीचर, यस श्योर, यकीनन. उस्ताद, जी यकीनन. स्टूडेंट वन, मीडिया हेल्प्स पीपल टू शेयर नॉलेज ऑफ द वर्ल्ड. तालिब इल्म नंबर वन, मीडिया लोगों तक दुनिया का इल्म पहुंचाने में मदद करता है. फीलिंग्स, एहसासात, ओपिनियंस, राय या ख्याल एक्सप्रेस्ड इजहार करना. देयर फीलिंग्स एंड ओपिनियंस आर एक्सप्रेस्ड थ्रू इट. उनके जरिए इनके जज्बात और आरा का इजहार किया जाता है. मीडिया अट्रैक्ट्स द अटेंशन, अट्रैक्ट स्माइल करना, रागिब होना. अटेंशन, तवज्जो. ऑडियंस, सामईन. मीडिया अट्रैक्ट्स द अटेंशन ऑफ अ वेरी लार्ज ऑडियंस. मीडिया बहुत ज्यादा सामईन की तवज्जो मबजूल कराता है. हैव यू नोटिस दैट द फर्स्ट थिंग वी डू सून आफ्टर एंटरिंग द हाउस इज टू स्विच ऑन द टेलीविजन. टीचर, देयर इज नो डाउट अबाउट इट. स्टूडेंट नंबर टू, लेट मी से दैट मीडिया हैज बिकम अ पार्ट ऑफ आवर लाइफ. It not only informs us but also entertains us. Teacher, absolutely right. Well, do you have any idea about the two major means of communication? Notice, tawajjuh dena, soon, jald hi. Have you noticed that the first thing we do soon after entering the house is to switch on the television? क्या आपने गौर किया कि हम अपने घर में दाखिल होने के बाद सबसे पहले टेलीविजन का स्विच ऑन करते हैं. टीचर, देयर इज नो डाउट अबाउट इट. टीचर या उस्ताद, इसमें कोई शको शुबा नहीं. एंटरटेन्स, तफरी मुहैया करना. स्टूडेंट टू, लेट मी से दैट मीडिया हैज बिकम अ पार्ट ऑफ आवर लाइफ. तालिब इल्म नंबर दो, मुझे ये कहने दें कि मीडिया हमारी जिंदगी का हिस्सा बन चुका है. इट नॉट ओनली इंफॉर्म्स अस बट आल्सो एंटरटेन्स अस, ये न सिर्फ हमें मालूमात देता है बल्कि हमें तफरी भी मुहैया करता है. एब्सोल्युटली, मुकम्मल तौर पर. कम्युनिकेशन, अबलाग. टीचर, एब्सोल्युटली राइट. वेल, डू यू हैव एनी आइडिया अबाउट द टू मेजर मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन. टीचर, बिल्कुल ठीक. अच्छा, क्या आप दो बड़े ज़राए अबलाग के बारे में जानते हैं. स्टूडेंट्स थ्री,
There are two means of communication, electronic media and print media. The media includes film, radio, television, internet, books, magazines and newspaper. It provides us information as well as entertainment. Teacher, good. It's through media that the world has become a global village. There is coverage of all the important events of the world on television. We can have an easy access to all kinds of information through media. Student 3, there are two means of communication, electronic media and print media. Talib ilm number 3, those zarai ablag electronic media or print media hain. The media includes film, radio, television, internet, books, magazines and newspaper. मीडिया में फिल्म, रेडियो, टेलीविज़न, इंटरनेट, किताबें, मैगज़ीन या रिसाले और अखबारात शामिल हैं. एंटरटेनमेंट, तफरी, इट प्रोवाइड्स अस इंफॉर्मेशन एज वेल एज एंटरटेनमेंट. ये हमें मालूमात के साथ साथ तफरी भी फराहम करता है. टीचर, गुड. इट्स थ्रू मीडिया दैट द वर्ल्ड हैज़ बिकम अ ग्लोबल विलेज. टीचर, बहुत खूब. ये मीडिया की वजह से ही है कि दुनिया एक आलमगीर गांव बन चुकी है. कवरेज, अहाता, इवेंट्स, वाकयात. देयर इज कवरेज ऑफ ऑल द इम्पोर्टेंट इवेंट्स ऑफ द वर्ल्ड ऑन टेलीविजन. टेलीविजन पर दुनिया के तमाम अहम वाकयात का अहाता किया जाता है. एक्सेस, रसाई या पहुंच. वी कैन हैव एन इजी एक्सेस टू ऑल काइंड्स ऑफ इंफॉर्मेशन थ्रू मीडिया. मीडिया के जरिए हम हर किस्म की मालूमात तक बआसानी रसाई हासिल कर सकते हैं. स्टूडेंट 4, कैन वी से दैट द वर्ल्ड इज जस्ट अ क्लिक अवे. टीचर, मे बी. वेल, वुड एनी अदर स्टूडेंट लाइक टू से समथिंग ऑन इट? मिस आयशा पॉइंट्स टू द स्टूडेंट सिटिंग एट द एंड. स्टूडेंट 5, मैडम, इन माई ओपिनियन मीडिया प्लेज अ वेरी कंस्ट्रक्टिव रोल फॉर सोसाइटी. It raises awareness about many social issues like corruption, terrorism, drug addiction and violation of human rights. Student 4, can we say that the world is just a click away? Talib ilm number 4, kya hum keh sakte hain ke duniya sirf ek click ke yani intihai mukhtasar faasle par hai? Teacher, पॉइंट्स इशारा करना. टीचर, मे बी. वेल, वुड एनी अदर स्टूडेंट लाइक टू से समथिंग ऑन इट? टीचर, हो सकता है. अच्छा, तो क्या कोई दूसरा तालिब इलम इस मौजू के बारे में कुछ मजीद कहना चाहेगा? इन ब्रैकेट, मिस आयशा पॉइंट्स टू द स्टूडेंट सिटिंग एट द एंड. मिस आयशा ने पीछे बैठे हुए एक तालिब इलम की तरफ इशारा किया. स्टूडेंट नंबर 5, सोसाइटी, माशरा, कंस्ट्रक्टिव, तामीरी. स्टूडेंट 5, मैडम, इन माई ओपिनियन मीडिया प्लेज अ वेरी कंस्ट्रक्टिव रोल फॉर सोसाइटी. तालिब इल्म 4, मैडम, मेरी राय में मीडिया माशरे के लिए बहुत तामीरी किरदार अदा करता है. रेजेस, उजागर करना. इश्यूज, मसाइल, करप्शन, बदउनवानी, टेररिज्म, दहशतगर्दी. इट रेजेस अवेयरनेस अबाउट मेनी सोशल इश्यूज लाइक करप्शन, टेररिज्म, ड्रग एडिक्शन एंड वायोलेशन ऑफ ह्यूमन राइट. ये बहुत से माशरती मसाइल जैसा कि बदउनवानी, दहशतगर्दी, मंशियात और इंसानी हकूक की खिलाफवर्जी है, उनके बारे में आगाही उजागर करता है. टीचर, यस, यू आर राइट. स्टूडेंट 6, मीडिया हैज ऑल्सो बिकम अ माउथ पीस ऑफ द डाउन ट्रॉडन. टीचर, यस, वेल सेड. इट वुड नॉट बी रॉन्ग टू से दैट मीडिया इज द मोस्ट विजिलेंट एवरी इंस्टीट्यूशन दैट कीप्स एन आई ऑन सेगमेंट ऑफ द सोसाइटी. थ्रू डिबेट्स, रिपोर्ट्स एंड टॉक शोज इट मेक्स एवरी वन आंसरेबल एंड अकाउंटेबल. दैट इज वाई मीडिया हैज कम इंटीग्रल पार्ट ऑफ आवर लाइव. Now I would invite one of you to sum up the discussion. Teacher, yes, you are right. Teacher, ji, aap theek kehte hain. Student 6, media has also become a mouthpiece of the downtrodden. Talib ilm 6, media pasmanda tabke ki awaaz bhi ban chuka hai. Teacher, yes, well said. Teacher, haan, sahi kaha. Wrong, galat. विजिलेंट, मोहतात या चौकस. इंस्टीट्यूशन, इदारा. सेगमेंट, हिस्सा या टुकड़ा. इट वुड नॉट बी रॉन्ग टू से
ये कहना गलत नहीं होगा दैट मीडिया इज द मोस्ट विजिलेंट इंस्टीट्यूशन, के मीडिया वो सबसे चौकस इदारा है दैट कीप्स एन आई ऑन एवरी सेगमेंट ऑफ द सोसाइटी, जो माशरे के हर हिस्से पर नजर रखता है. अगेन इट वुड नॉट बी रॉन्ग टू से, ये कहना गलत नहीं होगा कि दैट मीडिया इज द मोस्ट विजिलेंट इंस्टीट्यूशन दैट कीप्स एन आई ऑन एवरी सेगमेंट ऑफ द सोसाइटी, वो सबसे चौकस इदारा है जो माशरे के हर हिस्से पर नजर रखता है. थ्रू डिबेट्स reports and talk shows it makes everyone answerable and accountable. mubahison reporton aur guftugu ke programon ke zariye ye har kisi ko jawab de aur qabil e bazpurs banata hai. integral lazmi, that is why media has become an integral part of our lives. isi wajah se media hamari zindagiyon ka ek lazmi hissa ban chuka hai. Now I would invite one of you to sum up the discussion. अब मैं आप में से किसी एक को इस बहस को समेटने की दावत दूंगी. Student one, I would conclude the discussion by saying that media can play a positive role and has a corrective impact if it works honestly. Teacher, good. Good conclusion. I am happy that all of you have participated in this discussion and have expressed yourselves very well. In bracket, the bell rings. Miss Aisha says goodbye to the class and leaves. Conclude. Khatam karna. Positive, musbat, corrective, islahi. Student 1, I would conclude the discussion by saying that media can play a positive role and has a corrective impact if it works honestly. Talib-e-ilm 1, अब मैं ये कहते हुए इस बहस को समेटूंगा कि मीडिया मुस्बत किरदार अदा कर सकता है और इसका इस्लाही असर भी होता है अगर ये ईमानदारी से काम करे तो. Participated, हिस्सा लिया. Teacher, good conclusion. अच्छा नतीजा निकाला है. आई एम हैप्पी दैट ऑल ऑफ यू हैव पार्टिसिपेटेड इन दिस डिस्कशन. मुझे खुशी है कि आप सब ने इस बहस में हिस्सा लिया है एंड हैव एक्सप्रेस्ड योरसेल्व्स वेरी वेल और अपनी राय का बहुत अच्छा इजहार किया है. द बेल रिंग्स. मिस आयशा सेज गुड बाय टू द क्लास एंड लीव्स. घंटी बजती है. मिस आयशा जमात को अलविदा या अल्लाह हाफिज कहती हैं और चली जाती हैं. द रूट्स ऑफ एजुकेशन आर बिटर बट द फ्रूट इज स्वीट. द एंड. बेस्ट ऑफ लक.